शर्मा वीडियो चैनल में आपका स्वागत है। आज हम सर्दियों में रोग का दुश्मन की गोली सीखेंगे। रोगों का दुश्मन है और रामबाण है। हर बच्चे को, बूढ़े को, वयस्क को, हर उम्र के व्यक्तियों को लाभदायक है। इस गोली को बनाएंगे और प्रतिदिन रात को 2-2 गोली का सेवन करेंगे। आप उसके लिए कागज़ पेन ले लीजिए। आप 5 वस्तुओं को संग्रह करना है जो कि आपकी रसोई में से ही मिल जाएगी। पहली वस्तु है गुड़, अजवाइन, सौंठ, काली मिर्ची और देसी गाय का शुद्ध घी। हम इन 4 वस्तु गुड़, अजवाइन, काली मिर्ची और सौंठ इनको एक साथ करेंगे, पीसकर मिलाकर और घी में हल्का सा भुनेंगे। ज़्यादा नहीं भुनना है, ज़्यादा भुनोगे तो गुड़ जल जाएगा। केवल गुड़ पिघल जाए और हल्का सा हो जाए, इतना ही रखना है। और इन सबको मिला के आपको उसकी गोली बना लेनी है। गोलियाँ कंचे जैसी छोटी छोटी, जामुन जैसी या बेर के आकार की छोटी सी गोलियाँ बनानी है। और प्रतिदिन रात को सोने से 1 घंटा पूर्व या सोने के समय तक आप उसे ले लीजिए। 2 गोली रोज बच्चों को और सभी आपके परिवार के सदस्यों को खिलाएं और देखिए क्या मज़ा आएगा। इस सर्दी को आपका कोई भी बालक, कोई भी परिवार का सदस्य बीमार नहीं पड़ेगा। उसमें ना तो जुकाम होगा, ना खांसी होगी, ना नज़ला होगा। ये गोली आपके शरीर में रहे कफ को, फेफड़ों में, फेफड़ों में रहे, लंग्स में रहे कफ को, नलियों में जमा कफ को, शरीर में से सारे कफ को निकालकर मल द्वार से बाहर फेंक देगा। आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपको कभी कफ बना था या नहीं बना। इस चीज़ का सेवन अगर आप प्रतिदिन करते हैं, और ये 4 महीना, सर्दी 4 महीना, नवंबर आ गया है, कार्तिक महीना आपका चला गया है, तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये 4 महीने आपने अगर इसका सेवन कर लिया तो आपका परिवार का सदस्य किसी को खांसी, जुकाम, बुखार नहीं होगा और आप स्वस्थ बने रहेंगे। आप स्वस्थ रहेंगे, भारत स्वस्थ रहेगा। भारत स्वस्थ रहेगा तो मेरा भारत महान बनेगा। ऐसी अभिलाषा के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। अगले वीडियो में फिर मिलूँगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। और आप सबसे निवेदन है कि आपकी इस वीडियो की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी तो आप मुझे सब्सक्राइब जरूर करें। एक लाइक तो बनता ही है और साथ में कमेंट्स लिखें। आपको अगर कोई भी जानकारी चाहिए तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैंने ईमेल एड्रेस भी दे रखा है, फेसबुक एड्रेस भी दे रखा है और व्हाट्सएप का भी एड्रेस दे रखा है। आप इनके व्हाट्सएप लिंक से, फेसबुक लिंक से या ईमेल करके मेरे से आप संपर्क कर सकते हैं। आपके प्रत्येक कमेंट्स का जवाब मैं दूंगा। इसी अभिलाषा के साथ मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद।